निंदा से त्यागो, हर प्राणी से प्यार करो। घर पर आए अतिथि को यथाशक्ति सत्कार करो। घर पर आए अतिथि को यथाशक्ति सत्कार करो। पता नहीं किस रूप में आकर नारायण मिल जाएगा। पता नहीं किस रूप में आकर नारायण मिल जाएगा। निर्मल मन के दर्पण में वह राम का दर्शन पावेगा। वह राम का दर्शन पावेगा। अरे देव जर तुम्हाला आलेला